ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿह। पवित्र गुरु की साजी नवाजी हुई साध संगत जी, आप जी तन भागे हो जो कि गुरु ग्रंथ साहिब जी की हजूरी विच सज के दुनिया विच जो सब तो ऊंचा ते सुच्चा आनंद है इस नूं प्राप्त कर रहे हो। ज्ञान दे अनंत पहलू हैं पर मनुखी दुनिया के अंदर तीन किस्म का ज्ञान प्रधान है। शरीर का ज्ञान, मन का विज्ञान, मन का ज्ञान, आत्मा का ज्ञान। शरीर का ज्ञान वैद कोल है, मन का ज्ञान मुनीश कोल है, आत्मा का ज्ञान संतां कोल है। वैद मुनीश संत ये तिने ही मनुखी दुनिया दे शंगार हन। पदार्थ का ज्ञान विज्ञानक दे कोल हुंदा है, कला का ज्ञान कलाकार कोल हुंदा है। वाहिगुरू ने शरीर अंदर 98 डिग्री तक गर्मी रखी है। जे वध घट हो जावे तो शरीर रोगी हो जाता है। 6 शास्त्रां दे 6 ही सिद्धांत हन, 6 तरह की वाहिगुरू प्राप्ति के संबंध विच वख-वख विचार होण करके देश दीयां धार्मिक बिरतियां ने 6 हिस्सियां विच तकसीम कीता है। 6 घर, 6 गुर, 6 उपदेश, गुर गुर एको वेस अनेक। इन्हां सारे 6 गुरुआं दा गुरु एक अकाल पुरख वाहिगुरू है, जिस दी किरपा नाल हर एक सोचदा है ते बोलदा है। जो साडे शरीर दी बनावट है इस विच 6 ही चक्कर हन। 6 शास्त्रां दे 6 धार्मिक सिद्धांत ते 6 दर्शन कहलाए जाते हैं। योगियां दे 12 पंथ हैं, 6 दर्शन हैं। पदार्थ नूं प्राप्त करना तन का लक्ष्य है, ज्ञान की प्राप्ति करना मन का लक्ष्य है। चंचल मत बारक बपरे सर्प सर्प अगन कर मेलै। अज्ञान वस बच्चा सप दे मूँह विच ते अग विच हथ पाउंदा है, पर रत्नां दे मिलदियां सार हत्थां विचों कौडियां गिर जांदियां हन। वाहिगुरू दा ज्ञान निर्मल है। जद ज्ञान हो जावे जगत की पकड़ मोह ममता अपने आप छुट जाती है। सारा पदार्थ जो पहला प्यारा लगता सी, जैसा सुबरन तैसी उस माटी, जैसा अमृत तैसी बेखाटी दे वाक अनुसार हो जाता है। माया ममता तन ते भागी उपजिओ निर्मल ज्ञान। लोभ मोह एह परस न सके गही भगत भगवान। वाहिगुरू दे दर्शन जो अखां करदियां हन, नानक से अखड़ियां बयान जिनी दसंडो मां पिरी। ओ अख अनुभव दी है, अनुभव ही वाहिगुरू नूं कीता जा सकता है। अगम अगोचर वाहिगुरू इन्हां इंद्रियां दी पहुंच पकड़ तो परे है। रूप न रेख न रंग कुछ त्रै गुण ते प्रभ भिन्न। तिसे बुझाए नानका जिस होवे सो प्रसन्न। अखीं वाजों वेखना बिन कन्ना सुनना, पैरां बाजों चलना बिन हत्थां करना, जीबे बाजो बोलना इं जीवत मरना, नानक हुक्म पछाण के तो खसमें मिलना। गुरु साहब दा शब्द एक ऐसी सूक्ष्म दूरबीन ते खुरदबीन है जिस नाल अति सूक्ष्म वाहिगुरू दिस पैंदा है। वाहिगुरू दे प्यारे जिधर वेखदे हन वाहिगुरू नूं ही वेखदे हन। जो अस्थूल जगत है यह भी वाहिगुरू दा रूप दिखाई देन लग जाता है। जो दिसे सो तेरा रूप, ये जगत सब वाहिगुरू दा रूप है। हर रूप नदरी आया, अव्वल अल्लाह नूर उपाया, कुदरत के सब बंदे। मैं पेख्योरी ऊंचा मोहन सबते ऊंचा, वाहिगुरू कथनी तो परे है। तेरे उरले कंडे दा नहीं पता लगता तू कित्थों शुरू हुन्ना ते कित्थे जाके समाप्त हुन्ना, परले कंडे दा नहीं पता लगता। वड्डे मेरे सहबा गहर गंभीरा, गुणी गहीरा कोई न जाने, तेरा केता के वडचीरा। क्या हो कथी कथे कथ देखा, मैं अकथ न कथ न जाई, कथना कथी न आवे तोट, कथ कथ कथी कोटि कोट कोट। बेअंत विच लीन होने वास्ते हमेशा अपना अंत याद रखो, डाली लागे तिन जन्म गवाया, मनुख दी सारी भज दौड़ आपे तो दूर ले जा रही है। जितना आपे तो दूर हुंदा है उतना ही वाहिगुरू तो दूर हुंदा है। जड़ां तो टुट के शाखां नूं कितना ही पानी दई जाइए वो कुमलाइयां ही रहणगियां। वाहिगुरू मूल है, अज दा मनुख डालियां नाल जुड़ अपना जन्म गवा रहा है। रैण गवाई सोए के दिवस गवाया खाए, हीरे जैसा जन्म है कौडी बदले जाए। संसार विच अखां दे अंधे बहुत घट हन, पर मन दे अंधियां नाल सारा जगत भरिया पिया है। मनुख अंदरों अनंत जन्मां तो सुता पिया है। जाग लै रे मना जाग लै, कहां गाफल सोया। जद शब्द की चोट नाल जागृति नसीब हुंदी है तां जो महान चानण हुंदा है ओही वाहिगुरू दा स्वरूप है। मिटियो अंधेर मिलत हर नानक, जन्म जन्म की सोई जागी। जिमें सूरज दियां किरना गंदगी नूं छो के गंदियां नहीं हुंदियां, इसे तरह संसार दा कोई लेप वाहिगुरू नूं नहीं पहुंदा। वाहिगुरू दुख सुख हरख सोग तो न्यारा है। ए जो कुछ दिखाई दे रहा है संसार है, वाहिगुरू नहीं, निरंकार नहीं। परमात्मा एक परम शक्ति है जो सत चित आनंद है। कईयां ने मौन धारण नूं परमात्मा की प्राप्ति का साधन दसिया। जब परमात्मा ही बोल पैंदा है तो चुप हो जाईदा है। हसना रोना ते खामोशी मनुख दियां मूल बोलियां हन। छोटे बच्चे कोल भी ये तीन हालतां हन, दुख विच रो पैंदा है, खुशी हस के प्रगट करदा है, तृप्त अवस्था विच खामोश बैठा हुंदा है। रंग हसै रंग रोवै चुप भी कर जाए, परवाह नहीं किसे केरी बाज सच्चे नाए। बीती अजाई जिंदगी ते रोदन आ जाता है, मिलन की खुशी विच साधक हसदा है, तृप्तमई अवस्था विच मौन हो जाता है। वाहिगुरु प्रेम स्वरूप है, प्रेम की कोई भाषा नहीं है। पूर्ण प्रेम ही परमात्मा है, पूर्ण प्रेम विच सब कुछ समा जाता है। जिवें वाहिगुरु विच सारा संसार समाया होया है। साच कहूं सुन लेहो सबे जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो। जद अखां विच नेत्रां विच वाहिगुरु आ वसदा है तो अखां उस वाहिगुरु तो बिना होर किसे नू नहीं वेखदियां। दोए दोए लोचन पेखां हूं हर बिन अवर न देखां। ज्ञान अंजन गुरदिया अज्ञान हंधेर विनाश। हर कृपा ते संत भेटिया नानक मन प्रगास। वाहिगुरु मन विच वसिया होवे तां रसना रस नाल भरी रहिंदी है। हर वक्त उसे दा ही उचारण करदी है। बोल मिठे ते रसदायक हो जांदे हन। नाम कहत गोविंद का सूची भई रसना। जिवें हर जंगल विच चंदन नहीं हुंदा, हर पहाड़ विच सोना चांदी नहीं हुंदा, तिवें हर थां ऐसे रसदायक गुरमुख प्यारे नहीं मिल सकते। संसार नूं गुरबाणी ने निरंकार दी छाया आख्या है। भावें ये छाया बनती मिटती है, पर फिर भी उस वड्डे दी वड्डी छाया है। बिरख की छाया स्यों रंग लावे, ओ बिनसे ओ मन पछतावे। जो दीसे सो चालन हार, लपट रहो तै अंध अंधार। बटाऊं स्यों जो लावे ने, ताको हाथ न आवे के। मन हर के नाम की प्रीत सुखदाई, कर कृपा नानक आप लय लाई। मनुख जिमें वख वख मजाज नस्लां दे हन, बनस्पति विच भी अनेकां किस्म दी बनस्पति है। चंदन ते गुलाब बनस्पति दे शिखर ते पहुंचे होए हन। पशुआं दी दुनिया संसार विच अजूबा है, कमाल है। अनंत पशु पंछी ऐसे हन जो अजे मनुख दी दृष्टि विच नहीं आए। साइंस ने 14 लाख दी गिणती कढ़ी, अजे तक 70 लाख बाकी है। अस्थूल जगत पहुंच तो परे है, अति सूक्ष्म है। परमात्मा किमें पकड़ विच आ सकता है। यूनान दा प्रसिद्ध संत दार्शनिक समुंदर दे किनारे टहल रहा सी। सागर दे तट ते एक मासूम बच्चा रोंदा नजर आया। पूछया तू क्यों रो रहा है? बच्चे ने कहा मैं ऐस हथ विच जो प्याला है मैं सारे समुद्र नूं इस विच पाउणा चाहुंदा हां पर सागर प्याले विच नहीं आउंदा। बच्चे दे शब्द सुन के सुकरांत फकीर भी रोन लग पिया। तो बच्चे ने पूछया बाबा तेरा प्याला किथे है, तू भी मेरी तरह रोन लग पिया है। तां सुकरांत फकीर कहन लगा तू सागर नूं प्याले विच भरना चाहुंदा है, मैं दिमाग दे प्याले विच सारा संसार भरना चाहुंदा सी। बच्चिया अज समझ पई है कि सागर प्याले विच नहीं समाएगा ते संसार दिमाग विच नहीं समाएगा। ते बच्चे ने अपना प्याला सागर विच सिट दिता ते कहा जे सागर प्याले विच नहीं आया तो प्याला तो सागर विच चला गया। हां मनुख ही संसार विच समा जाता है, जो संसार विच लीन हो गया वो संसारी है, जो निरंकार विच समा गया वो वाहिगुरु का रूप बन गया। संसार रोज बन रहा है मिट रहा है, जीव जम रहे हैं मर रहे हैं, सुके पत्ते झड़ रहे हैं नवे पत्ते दरख्तों नूं आ रहे हैं। संसार विच बंदे ने बहुत कुछ शिंगारिया है, पत्थर नूं हाथ ला के खूबसूरत मूर्ति की शक्ल दे दिती है, सोने नूं गहणियां दा रूप दे दिता है, लोहे नूं कार आमद वस्तुओं विच बदल दिता है, कपाह नूं कपड़े की शक्ल विच बदल दिता है, चमड़े नूं जुत्तियां टैची केस ते होर साजो समान विच बदली कर दिता है। जिमें शिंगारियां वस्तुआं मनुख नूं चंगियां लगदियां हन इसे तरह मर्यादा विच आया होया मनुख गुरमत विच आया होया मनुख शिंगारिया मनुख अकाल पुरख नूं अच्छा लगदा है। आप सवारे मैं मिलिया सुख होए फरीदा जे तू मेरा हो रहे सब जग तेरा होए। वाहिगुरु दे प्यारे दी दृष्टि विच संसार एक तमाशा है, इत्थे कोई जम रहा है कोई मर रहा है, जो खुश हो रहा है वो दुखी भी हो रहा है। वाहिगुरु दे प्यारे लई दुख सुख जन्म मरण हान लाभ एक तमाशे दा रूप हन। सारा जगत बच्चों की खेड रूप है, संसार निरंकार एक है, जिमें सूरज एक है किरणा अनेक हन, सागर एक है लहरा अनेक हन। यह सारा निरंकार का ही खेल है। बैठा वेखे वख अकेला, गुरु घर दे भट भी संसार दी रचना नूं निरंकार दा खेल दसदे हन। किया खेल वड मेल तमाशा वाहिगुरु तेरी सब रचना। संसार अटल नहीं कूड़ पर जा, कूड़ सब संसार नियम अटल है। संसार विच इस नियम नूं वेखना ते मनना ही उस सच्चे अटल वाहिगुरु नूं मनना ते प्राप्त करना है। सारी रचना वाहिगुरु दे चेतावनी दे अंदर है। चित्ते अंदर सब को वेख नदरी हेठ चलाएंदा। आपे दे वड्याइयां आपे ही कर्म कराएंदा, आपे हर एक रंग है आपे बहु रंगी, जो तिस भावे नानका साई गल चंगी। हाँ आया दूरों चल के मैं तक्की तो सरनाए जियो, दूरी एक दुख है दूरी मिलन दी तांग नूं जन्म देंदी है। खिच ते प्यार पैदा हुंदा है पर दूरी बहुत होवे ते लम्मे अरसे तक होवे तां ऐसी दूरी प्यार नूं सका के मिलन दी तांग नूं खत्म कर देंदी है। कई जन्म सैल गिर करिया, असी कई जन्मां तक पहाड़ां दे पत्थर रहे हां। ओ संस्कार साडे अंदर इस तरह हन, असी अपने नाम नूं भी पत्थरां ते लिखा के पत्थर दे आसरे जिंदा रखना चाहुंदे हां। ਇੱਕੋ ਹੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਤੇ ਭਰਾ ਭਰਾ ਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਟੁੱਟੇ ਰਹਿਣਾ ਪੱਥਰ ਬਿਰਤੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਰਸਤਿਆਂ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਧੂੜ ਨਾਲ ਹੀ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਪੱਥਰ ਦਾ ਹੀਰਾ ਮੂੰਗਾ ਜਵਾਹਰਾਤ ਬਣ ਜਾਣਾ अपनी शिखरता नूं छोहना है। जीवन जद शिखरां नूं छोहदा है तो पूजिया जांदा है। इस वास्ते हीरे मोती नीलम धर्म मंदरां दी रौनक बन गए। मनुख ने इन्हां नूं पूजिया है। बनस्पति दुख सुख नूं भी महसूस करदी है। बनस्पति संगीत का एक खास असर कबूल करती है। संगीतकार बसंत बहार गा के सुके दरख्त हरे भरे कर देंदे हन। बनस्पति विच नर ते मदीन भी हुंदे हन। बनस्पति आपस विच गल्लां भी करती है। ਅੱਜ ਦੀ ਖੋਜ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਬਨਸਪਤੀ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬੂਟੇ ਗਰਮ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਹਨ ਕੁਝ ਠੰਡੇ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਹਨ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚਤਾ ਚੰਦਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਸੀਤਲ ਤੇ ਸੁਗੰਧ ਲੁਟਾਉਣਾ ਚੰਦਨ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਦਾਨੀ ਸੁਭਾਅ ਦਾ ਹੋਵੇ ਗੁਣਵਾਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਠੰਡੇ ਮਜ਼ਾਜ ਦਾ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਚੰਦਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਪੱਥਰਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮਹਾਨ ਮਨੁੱਖ ਹੀਰੇ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਚੰਦਨ ਵੀ ਧਰਮ ਮੰਦਰਾਂ ਦੀ ਰੌਣਕ ਬਣਿਆ ਤੇ ਸਤਕਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਪਸ਼ੂ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਏ। शेर ताकत विच बहुत अगे है। गऊ शरीफ है ते सोच दी बहुत है। घोड़ा तेज फरतीला है। हिरन दी दौड़ ते छलांग विस्माद कर देंदी है। मोर दी सुंदरता ते हंस दी पवित्रता दा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। मोर हंस गऊ शेर धर्म मंदरां दी रौनक बने ते पूजे गए। पशु करतार दा चिंतन भी करते हैं। जिमें कि हाथी दा प्रसंग आउंदा है। जब ही सरन गही किरपा निध गज गरा ते छूटा, महिमा नाम कहां लो बरनो राम कहत बंधन ते टूटा। ਪੱਥਰ ਬਨਸਪਤੀ ਤੇ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀ ਅਗਾਂਹ ਤਾਂ ਵਿਕਾਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ ਪਰ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ। पर कई बार बंदे नूं कहना पैंदा है कि तू बंदा बन जा। मनुख दा मनुख बनना कठिन है, मनुख पिछे जा रहा है। करतूत पशु की मानस जात, लोक पचारा करे दिन रात। बाहर भेख अंतर मन माया, छपस नहीं किश करे छिपाया। नाम रूप न बांके नैना, शरीरक सुंदरता विच अखां दी सुंदरता नूं एक खास थां प्राप्त है। सुंदर नैणा नूं मिर्ग नैण आख्या है। दंदां दी सुंदरता नूं मोतियां नाल तोलना दत्ती है। केस कालियां घटनावां वांग, गर्दन सुराही दी तरह। चाल हंस दी, बोल कोयल वर्गे, हासा फुल झड़ियां वांग ते नक तोते दी तरह। शरीरक चिन्हां दी सुंदरता मनुखी दुनिया अंदर एक खास थां रखदी है। परमात्मा अति सुंदर है। तेरे बांके लोयण दंत रसाला, सोहणे नक जिन लम्बड़े वाला। बल बल जाऊं श्याम सुंदर को, अकथ कथा जाकी बात सुनी। जैसियां अखां साडे कोल हन, इस नाल परमात्मा नूं वेखिया नहीं जा सकदा। जो रसना ते कन साडे कोल हन, ए बोल ते स्रोत अति नीवे हन। जैसा मन साडे कोल है, इस विच गुरमत दा वासा अति कठिन है। साडा शरीर वस्तु दी सही जानकारी देण विच असमर्थ है। मिर्ग दियां अखां खूबसूरत तां बहुत हन, पर यह खूबसूरत अखां नाल वो धोखा खा जांदा है। तपदी होई रेत मारू थल्लों पानी समझ लैंदा है ते पट पट के मर जांदा है। पर तेरिया रूप न पेखे नेत्र, अखां उस दिन ही सुंदर ते सोभनीक हो जांदियां हन, जिस दिन अखां विच ज्ञान दा अंजन पै जांदा है। ज्ञान अंजन गुर दिया, अज्ञान हंधेर विनाश। हर किरपा ते संत भेटिया, नानक मन प्रगास। साडे देश दे चिंतक पुरुषां ने सुंदरता दे 16 शंगार मन्ने हन ते 32 शुभ लक्षण। सखी काजल हार तंबोल सभे किश साजया, 16 किए संगार के अंजन पाजया। जे घर आवे कंत तां सब किश पाइए, हर हां कांते बाज सिंगार सब विरथा जाइए। गुरु अर्जन देव जी का शब्द आ। अध्यात्मक सिंगार तां यह है, जद पैर गुरु दे मार्ग वल चलन। चरण चलो मार्ग गोविंद, मिटे पाप जपिए हरबिंद। हथ गुरु दा दामन पकड़न, रसना सिफत सलाह नाल शंगारी होवे ते मस्तक गुरु ग्रंथ साहब दे सन्मुख कदमां ते पिया होवे। पाप सुहावे जा तौ धिर जुलदे, सीस सुहावा चरणी मुख सुहावा जा तौ जस गावे, जियो पिया तो सरणी। किस उद्यम ते राज मिले, शत्रु ते होवन सब मीता। परमेश्वर अराधिए जिद्दू होइए पतत पनीता। वाहिगुरू दी आराधना ही परम पद दुआ सकदी है। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਨਾਲ ਜਿਉਂ-ਜਿਉਂ ਸੁਰਤ ਉੱਚੀ ਉੱਠਦੀ ਹੈ ਤਿਉਂ-ਤਿਉਂ दैवी गुण अंदर पैदा होने शुरू हो जाते हैं, जिन्हां ਵਿੱਚੋਂ महान रस मिलन लग जाता है। ते सहजे सहजे सुरत उस ठिकाने ते पुज जाती है जिस नूं परम पद आखदे हन। झूठी राज सता मनुख नूं भ्रिष्ट भी कर देंदी है। कर्म भूमि बोबो नाम, हर कर्म एक बीज है। हर कर्म दा संस्कार बनदा है, संस्कारां दे इकट्ठ तों सुभाव बनदा है। ते सुभाव ही दुख सुख नूं जन्म देंदा है। दुख सुख दे फल कर्मां दे बीज तो प्रफुल्लित हुंदे हन। दे शिवा बर मोहे एह शुभ कर्मन ते कबहू ना डरूं। कर्म शुभ करने हन, फल शुभ होवेगा। हर कर्म सोच के ही करना चाहिदा है। जित कीता पाइए अपना, सा घाल बुरी क्यों घालिए। अशुभ कर्म करन लगियां एक रस मिलता है, रस सोचण नहीं देंदा। जद अशुभ कर्म प्रफुल्लित होके दुख नूं जन्म देंदा है, फिर बंदा पश्चाताप करदा है। आपे बीज आपे ही खाओ, नानक हुक्मी आवो जाओ। जेहा बीजे सो लुणे, कर्मा संधड़ा खेत। श्रेष्ठ कर्म मनुख नूं दुनिया विच प्रधान बना देंदे हन। कर्म जवान नाल शरीर नाल कीते ते शुभ ते अशुभ ये सारी दुनिया वेखदी है, पर जो मन नाल करीदे हन ये वेखे नहीं जांदे। कुछ कर्म ऐसे हन जो सानू वाहिगुरू दे नेड़े लै जांदे हन, ते कुछ ऐसे हन जिन्हां करके असीं दूर चले जाईदा है। कर्मी आपो अपनी के नेड़े के दूर। अमृत वेले अकाल पुरख दी वडियाई दी विचार करनी, संगत दी सेवा, गुरमुखां दी संगत, ये शुभ कर्म हन। कबीर ऐसा बीज बोए, 12 मास फलंत, शीतल छाया गहर फल पंखी केल करंत। अब कलू आयो रे एक नाम बोबो बोबो, अनरुत नाही नाही मत भरम भूलो भूलो। मैं बनजारन राम की, तेरा नाम वखर व्यापार जी। अपने समूह फुरनियां नूं गुरु साहब दे अर्पण कर दईए तां रब्बी रस नसीब हो जांदा ए। मन बेचै सतगुर कै पास, तिस सेवक के कारज रास। कांचन स्यों पाइए नहीं तोल, मन दे राम लिया है मोल। भगत प्रेम नाल बिरही गीत गा के वाहिगुरू नूं परचाउण दा यतन करदे हन। वाहिगुरू दे बनजारे कोई कंद मूल दा आहार करके मिलदे हन, कोई गीत गा के, कोई संगीत दीयां धुनां अलाप के, कई सेवा करके, कई सरबत दा भला करके, कई गुफा अंदर बैठ के रस माणदे हन। अनगिणत वणजारे हन, कई सिमरन करके, कई शहीदियां पा के वाहिगुरू जी नूं प्राप्त करते हैं। धौल धर्म दया का पूत, धर्म दया का पुत्र है ते पिता संतोख है। सेवा करके संसार नाल मनुख जुड़दा है, सिमरन करके निरंकार नाल जुड़दा है। धर्मी मनुख शांत अते अमन चैन नाल रहन विच रस लैंदा है। गुरमत अंदर चार रंगां दी विचार मिलदी है, चिट्टा रंग, लाल रंग, नीला रंग ते केसरी पीला रंग। गुरु नानक देव जी दा चोला केसरी रंग दा, पीले रंग दा डेरा बाबा नानक पिया है। 10वें पातशाह दा केसरी रंग दा चोला पटने साहब पिया है। जितने निशान साहबां दे अपने रंगों चोले साहब दे ओ केसरी ते नीले रंग हन। ते कृष्ण जी नू पीतंबर आख्या जांदा है, पीले वस्त्र पहनण वाला। महात्मा बुद्ध ने अपने भिक्षुआं नू पीला बाणा दिता। गुरसिखां दे अंदर चारे रंगां दी झलक पैंदी है जदों बिरती जुड़दी आ। दयालु मनुख सेवा भाव वाला हुंदा है, संतोख तो सिमरन की प्राप्ति है। सिमरन प्रेम रस नूं जन्म देंदा है, नाम रस विच भिजया प्रेमी अणखीला हुंदा है। इस वास्ते वीर रस उस अंदर डलकां मारन लग पैंदा है। जिमें आकाश का रंग नीला है, आकाश सारी सृष्टि ते है। कलंगियां वाले पातशाह दी नीले बाणे वाली लाडली फौज है, निहिंग हंगता तो रहत, सब दा भला सोचण वाले। नीला रंग जोश दा है ते काला रंग जोश दा है। फरीदा काले मेंढे कपड़े, काला मेंढा वेश। गुन ही भरिया मैं फिरा, लोक कहे दरवेश। कई महात्मा लोग अपने शरीर ते काले रंग दा चोला पहन लैंदे आ। एदा मतलब यह है कि सारी उम्र हो गया बाणा पाए नू, अजे तक अंदरों काम क्रोध लोभ मोह हंकार गए नहीं। मैनू अपने उत्ते रोस है, दूसरे ते रोस नहीं करना, अपने ते रोस है, अपने कर्मां ते। काला रंग रोस दा कई वार जिस वेले कई बंदे हत्थां च कालियां झंडियां, कालियां दस्तारां ते इह लेके गुरु की संगत जिस वेले मौके दी हुकूमत वास्ते कोई चीज़ अपनी और लेनी आ, ओह रोस प्रगट करदे आ। चिट्टे जिनके कपड़े, मैले चित कठोर जियो। तिन मुख नाम न उपजै, दूजे व्यापे चोर जियो। मूल न बूझन अपना, से पशुआ से ढोर जियो। चिट्टिया कपड़िया वाला प्रेमी टुटे हुए बंदे नू अरदास करके गुरु ग्रंथ साहब के चरणों च वाहिगुरू नाल जोड़ दिंदा है। चिट्टा रंग अमन ते शांति दा। जिस वेले दो मुल्कां दी लड़ाई भी बंद हुंदी है, चिट्टे रंग दा कपड़ा चलाया जांदा है। पर जे कपड़े चिट्टे आ, मन मैला है, फिर अपने आप नूं धोखा है। जिमें किते अग लग जावे तां फायर ब्रिगेड दीयां गड्डियां दौड़ियां आउणियां, वो अग नूं बुझाउण वास्ते आउणी है। जिन्हां दे अंदर नाम दे नाल रंगे गए उन्हां दी नाम ने काम क्रोध लोभ मोह हंकार दी अग्नि बुझा दित्ती। लाल रंग तिसको लागा, लाल रंग लग्या तेरे नाम दा जी। चोले जिनके रतड़े प्यारे, तां नौ द्वारे प्रगट किए दसवां गुप्त रखाया। कामना बिरती दा प्रवाह बाहर मुखी करती है। नेह कामना नाल प्रवाह अंतरमुख हुंदा है। कुछ रस बाहर पए हन, कुछ शरीर दे अंदर। संसार दे सारे रस नौ इंद्रियां दे अधीन हन। वाहिगुरु दा रस दसवां द्वार इहदे विच है। हर रस छोड़ होछे रस माता, घर में बस्त बाहर उठ जाता। जित दर वसे कवन दर कहिए, दरा भीतर दर कवन लहे। दसवें द्वार कोई विरला पहुंचता है। नौ घर देख जो कामन भूली, वस्त अनूप न पाई। कहत कबीर नवें घर मूसे, दसवें तत समाई। दरमांदे ठांडे दरबार, तुझ बिन सुरत करे को मेरी। दर्शन दीजे खोल किवार, खोल किवार दिखाले दर्शन। पुनरप जन्म न आइए। यह दसवां द्वार उदों खुलता है जब नौ द्वारे बंद हो जान। भाव ध्यान बाहर ना जावे। मूंद लिए दरवाजे, बाजी वाले अनहद वाजे। वाहिगुरू दा जाप करदे करदे फुरने बंद हो जाते हैं। अफुर अवस्था आ जाती है। सुन समाद अनहद तैनाद, कहन न जाई अचरज विस्माद। अफुर अवस्था विच सुन मंडल विच उस परम योगी दे दर्शन हुंदे हन जो सारे संसार दा करता पुरख है। सुन मंडल एक जोगी वैसे, नार न पुरख कहो को कैसे। इत्थे पुजे तो बिना भटकना बनी रहिंदी है ते जन्म मरण मुकदा नहीं। अखी वेख न रजियां रंग बहु तमाशे, उस्तत निंदा कन सुन रोवण ते हासे। नौ दरवाजे नवें दर फीके, रस अमृत दसवें चुईजे। दसवें द्वार दी पकार मैं बहुर न तृष्णा, भुखड़ी हूं रज्जा तृप्त अगाए जियो। रज्या होया ही असली राजा हुंदा है। दसम द्वारा अगम अपारा, परम पुरख की घाटी। इत्थे पुज के जीवन दी यात्रा समाप्त ते भटकना समाप्त हो जाती है। हरुए हरुए तिर गए डूबे जिन सिर भार, जिन्हां दी सुरत ते बहुत फुरनियां दा दुनियावी बोझ है, उन्हां वास्ते वाहिगुरू दा सिमरन करना बड़ा मुश्किल है। बेकार पाथर गले बांधे, निंद पोट सिराए। महासागर समुंद लंघना, पार न परना जाए। मुर्दे नूं पानी डोबदा नहीं, जिउंदा डुब जाता है। कारण की ਜਿਉਂਦੇ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮਨ ਤੇ ਵਾਸ਼ਨਾਵਾਂ ਤੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਬੋਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੁਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਬੋਝਾਂ ਤੋਂ ਨਿਆਰਾ ਹੈ। जो मुर्दे की तरह मुरीद होवे तां ही भै सागर तो तैर सकेगा। जीवन रूपी बेड़ी नूं अशरदा रूपी शेक विकारां दा बोझ ते वाशनावां डबो देंदियां हन। संसार समुंदर है, शरीर बेड़ी है, आत्मा मलाह है। इस मलाह ने अपने साईं दे प्यार विच आके चलदे फिरदे बहंदे उठदे खांदे पींदे सौंदे जागदे वाहिगुरू दा चप्पू मारी जाना। वाहिगुरू कहिए सदा सुखी रहिए। वाहिगुरू वाहिगुरू बोली जा, अपने औगण खोली जा। वाहिगुरु गुरमंत्र है, जप होमें खोई। सत संगत चलदे पानी दा घाट वा। सिख कपड़ा नाम साबण वा। गुरु ग्रंथ साहब जी धोण वाले आ। जुगतियां कपड़े ते मोगरी खड़कदी आ। शरीर दा इशनान कराई दा पानी नाल ते मन दा इशनान कराई दा गुरबाणी नाल। गुरबाणी गावो भाई, ए सफल सदा सुखदाई। तू सुन हरना कालिया, के वाड़ी राता राम। दूजियां दियां पैलियां उजाड़न दी हिरन दी आदत बन गई। एक दिन जिमीदार ने जाल तान के उस विच फसा के रज रज के हिरन नूं कुटिया। पराई खेती खाण वालियां नूं इहो ही फल मिलदा है। जिन्हां दे विकारां नाल मन काले हो चुके हन, वो अपनी प्रारब्बत विच संतुष्ट नहीं रहिंदे। जिवें भौरा एक फुल ते संतुष्ट नहीं हुंदा, वाशना दा मारिया भौरा एक तो दूजे फुल ते दूजे तो तीजे ते भटकदा रहिंदा है। आखिर कमल फुल विच फस के मौत दा शिकार हो जांदा है। जवान दे रस ने मनुख नूं भख भख खावण ते मजबूर कर दिता है। जेवा नूं जदों तक परम रस नाम दा आनंद ना मिले, रजदी नहीं। ए रसना तू अनरस राच रही, तेरी प्यास न जाए। लोड़ भी